दोस्तों, मुन्ना के पापा एरोप्लेन में लंदन जा रहे थे। तभी एरोप्लेन क्रैश हो जाती है और नीचे गिरने लगती है। तभी मुन्ना टीवी में देख रहा था और मुन्ना फटाफट से किताब पढ़ने लगता है और एक रोबोट की ड्राइंग बनाकर पापा के गैराज में जाता है। फिर वहां पर उड़ने वाला रोबोट बनाने लग जाता है। आखिरकार में रोबोट बन ही जाता है और मुन्ना उस रोबोट के जैकेट को पहनकर उड़ने लग जाता है। उड़ता हुआ जाकर उस एरोप्लेन को पकड़ लेता है और उसको सही से लैंड करवाता है। फिर सब लोग खुश हो जाते हैं। मुन्ना के लिए एक लाइक सब्सक्राइब करें।